सर्दियों के मुरक्कन ग़िज़ाएँ और घी से चिपड़े हुए पराठे खा खा के अगर आपका भी वज़न ज़्यादा हो चुका है या तो आपको और आपके बच्चों को फ्लू और खांसी का मसला रहता है तो ये वीडियो आपके लिए है। बहुत मुफीद है, इसको एंड तक देखिएगा। अगर आपने प्रॉपर डाइट के साथ इस कहवे को इस्तेमाल कर लिया तो आपको साफ वाज़ेह फ़र्क देखने में मिलेगा और आपके मैदे के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। इसलिए मैंने इसको सेहत कहवे का नाम दिया है। सॉस पैन में आपने 3 कप पानी ऐड करना है। साथ ही आपने 1 अदद बड़ी इलायची, छोटी इलायची, सौंफ, जीरे का आधा चम्मच, दालचीनी का 1 टुकड़ा, 4 से 5 काली मिर्चें, लेमन ग्रास टी और ग्रीन टी ऐड कर देनी है। फिर आपने ढक के इसको अच्छे तरीके से उबालना है जब तक 2 कप पानी की ना रह जाए। अब आपने इसको छान लेना है और हर खाने के बाद 1 कप इस्तेमाल करना है। अगर आप वजन कम करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो शक्कर को स्किप कर दीजिएगा और बच्चों के लिए आप शक्कर ऐड कर लीजिएगा।